औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद कैसर शाह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अल सैयद गोट फार्म के नाम पर। तो व्यूअर्स, आज आपने वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। आज भाई दोस्तों के लिए रुस्तम पाकिस्तान माशाल्लाह जी प्योर मक्खी चीनी नस्ल का सबसे माशाल्लाह जी बड़ा बकरा लेकर आया हूँ। माशाल्लाह बहुत ही कमाल की चीज़ लेकर आया हूँ। आपने वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। वीडियो अच्छी लगे तो अल सैयद गोट फार्म को आपने लाजमी सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, साथ में घंटी के बटन को लाजमी प्रेस करना है ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त पहुँचता रहे। तो व्यूअर्स, कम अज़ कम 30 से 35 फीट पीछे मुड़कर मैं आप वीडियो बना रहा हूँ। काफ़ी पीछे खड़ा होकर वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको जानवर पूरा नज़र आ सके। माशाल्लाह इतना बड़ा जानवर है कि ये मोबाइल की स्क्रीन में पूरा भी नहीं आ रहा। माशाल्लाह जी बहुत ही प्यारा कमाल का जानवर है जी। तारीफ़ करने की कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि माशाल्लाह जानवर आपकी आंखों के सामने है जी। इंशाल्लाह इसका रेट भी आपको बताऊंगा, इसका वेट भी बताऊंगा, मुंह से कितने दांत है ये भी बताऊंगा। बाकी माशाल्लाह जी सुफियान भाई की तकरीबन 5 फीट 9 इंच माशाल्लाह हाइट है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सुफियान भाई और बकरे की हाइट में इतना ज़्यादा फ़र्क महसूस नहीं हो रहा। माशाल्लाह जी बहुत ही कमाल का जानवर है जी। मुंह से कितने दांत है ये सुफियान भाई से पूछेंगे। पहले आप तसल्ली से जानवर चेक कर लें जी, ठीक है। आज की तारीख में माशाल्लाह जी सबसे बड़ा बकरा प्योर मक्खी चीनी नस्ल का जानवर, क्या बात है जी, माशाल्लाह जी माशाल्लाह। बाकी व्यूअर्स, ये जानवर माशाल्लाह जी फार सेल है, बहुत ही हेल्दी जानवर है। अगर कोई भाई दोस्त अपने खूबसूरत फार्म के लिए, अपनी खूबसूरत बकरियों के लिए नामी ग्रामी बकरा लेना चाहता है तो वो ज़रूर अल सैयद गोट फार्म वालों से रब्ता करे। इंशाल्लाह मोबाइल नंबर जो है ना जी स्क्रीन पर भी चल रहा होगा और इंशाल्लाह सुफियान भाई का मोबाइल नंबर भी आपको बता दूंगा, ठीक है। बाकी यार वीडियो को स्किप ना किया करें, वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लिया करें क्योंकि जब आप वीडियो को स्किप कर जाते हैं तो कुछ ऐसे पॉइंट होते हैं जो आप मिस कर जाते हैं, फिर कमेंट सेक्शन में बोलते हैं कि कैसर भाई फलां चीज़ आपने हमसे शेयर नहीं की। तो व्यूअर्स, अगर इस बकरे के पॉइंट आपसे शेयर किए जाएं, सुफियान भाई आगे करें थोड़ा सा। माशाल्लाह अगर इस बकरे के पॉइंट आपसे शेयर किए जाएं तो सबसे पहले तो माशाल्लाह जी संभालें यार, बब्बर शेर है जी, बब्बर शेर है, ख्याल करें जी, ख्याल करें। माशाल्लाह आपने लाजमी पढ़नी है व्यूअर्स, लेना देना नसीब की बात है जी। बहुत कमाल का जानवर है, ठीक है व्यूअर्स। तो इंशाल्लाह इसकी हाइट लेंथ हर डिटेल आपको इंशाल्लाह मैं दूंगा, ठीक है। तो इंशाल्लाह थोड़ा सा चला फिरा कर दिखा दे, कान से पकड़कर चेक करा दे जी। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बब्बर शेर है जी, बब्बर शेर, क्या बात है जी, क्या बात है। बाकी पूरे पाकिस्तान में माशाल्लाह जी कार्गो की सहूलत मौजूद है जी। चला दे जी, चला दे, क्या बात है जी, ज़बरदस्त। अगर इसके लाइव वेट की बात की जाए तो सुफियान भाई 120 किलो तकरीबन 110 प्लस है जी। 110 से लेकर 120 किलो के दरमियान ये बकरा है जी। और माशाल्लाह हाइट की बात की जाए तो मेरे ख्याल से तकरीबन 44 से लेकर 45 होगी, 44 तो पक्की है ना जी। और माशाल्लाह बब्बर शेर जानवर है जी। मुंह से कितने दांत है जी, चेक कर लें जी। माशाल्लाह जी चेक करें, माशाल्लाह। पहले संभालें यार, बकरे को संभालें, माशाल्लाह जी। ये चेक करें व्यूअर्स, अभी ये 6 दांत ताज़ा लग रहा है जी। खीर, हाँ ये तो खीरे वाले दांत भी इसके खड़े हैं, ये दरमियान में खीरे वाले दांत भी खड़े हैं। बाकी ये 6 दांत फ्रेश 6 दांत हो रहा है जी, क्या बात है जी। सीना चेक कराए ना, माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें, ऐसा जानवर अगर व्यूअर्स कुर्बानी पर तैयार किया जाए, यकीन करें 10 लाख का ये जानवर होगा, 10 लाख का, ठीक है ना जी। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बहुत कमाल की चीज़ है व्यूअर्स, लेना देना नसीब की बात है जी। वाइट आइज में है, चिप के सिंग में है, नकोड़ा आपकी आंखों के सामने है जी, बंद मत्थे में, कमाल की चीज़ है। ये देखें माशाल्लाह, सिंग वगैरह इसके देखें जी, क्या बात है। वापस ले जाएं जी, वापस ले जाएं, कमाल का माशाल्लाह ब्रीडर है जी। थोड़ा सा आगे करें जी, माशाल्लाह, ठीक है व्यूअर्स। तो इसकी डिटेल मैंने आपको बता दी है और सुफियान भाई से रेट वगैरह पूछते हैं जी। बाकी व्यूअर्स आप चलकर जो है ना जी सुफियान भाई से इसका रेट लेते हैं। बाकी ये कोई आम बकरों में से बकरा नहीं है, काफ़ी नामी ग्रामी बकरा है, इसे छोटा बकरा मत समझना व्यूअर्स। तो बाकी रेट वगैरह पूछते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम सुफियान भाई। जी वालेकुम सलाम। सुफियान भाई क्या रेट है इसका माशाल्लाह?
सर जी सब तो पहले माशाल्लाह शौक वाली चीज है जी। शौक वाली चीज़ है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। ते बाकी डिमांड तो सर जी कर रहा हूँ इसकी 3,20,000। 3,20,000 तो फाइनल कहाँ देना है? लेकिन ये आपके चैनल के थ्रू इंशाल्लाह दूंगा 1,00,000। ये देख लें जी व्यूअर्स के बैक वाली लेग वगैरह भी देख लें, ठीक है। तो सुफियान भाई रेट आपने नहीं बताया यार। जी डिमांड इसकी जो है ना 3,20 है, ठीक है। 3,20,000 डिमांड है, लेना क्या है? लेकिन जो साढ़े चैनल पे नया भाई है, यानी कि जो शौकीन हजरत देख रहे हैं, जी जी, ठीक है, ए भाई के लिए जनाब 2,80,000 का लग जाए। 2,80,000 का ये बकरा बिग 2,80,000 का। यकीन करें व्यूअर्स, लेना देना नसीब की बात है, ये कोई फाइनल रेट नहीं है। बाकी सुफियान भाई ने जो रेट किया है इसमें से प्यार मोहब्बत हो जाएगा, ऐसा ही है ना? ठीक है, बकरा ये हमारा माशाल्लाह जी, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, काफ़ी बड़ा बकरा है, लेना देना नसीब की बात है जी। माशाल्लाह चीज़ देखें जी, बब्बर शेर है जी। तो 2,80,000 आप डिमांड कर रहे हैं जी। 110 से लेकर 120 किलो वज़न और मुंह से फ्रेश 6 दांत और 44-45 हाइट, माशाल्लाह जी। और मोबाइल नंबर 0308 8630 803 0308 8630 803। ये सुफियान भाई का मोबाइल नंबर है जी। व्हाट्सएप नंबर भी इससे थे। और व्हाट्सअप नंबर भी है। माशाल्लाह जी, कमाल की चीज़ है। ब्लैक चीना ले आए या वो ब्लैक वाला बच्चा भी ले आए। लो जी व्यूअर्स, माशाल्लाह जी माशाल्लाह, क्या बात है जी। तोते फेस में जानवर चेक करें जी, कमाल की चीज़ है जी। बहुत भाई दोस्त डिमांड कर रहे थे कि कैसर भाई यार कोई तोते फेस में माशाल्लाह जानवर ले आए। तो सॉरी यार, अजानें भी हो रही हैं, मुझे पता नहीं लगा। तो कमेंट्री अभी फ़िलहाल बंद करते हैं, चेक कराएं जी। अच्छा तो व्यूअर्स, माशाल्लाह जी तोते फेस में, डबल हड्डी में, और माशाल्लाह जी दुम वगैरह इसकी चेक कर लें जी। बहुत ही कमाल का जानवर है। छोड़ दें सुफियान पे, उधर जाने दें जी। दौड़ तो नहीं लगाएगा, उधर जाने दें। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, कमाल की चीज़ है जी। चेक करें व्यूअर्स, बहुत ही आउट क्लास चीज़ है जी। लेना देना नसीब की बात है जी। माशाल्लाह क्या बात है जी। वापस करें बकरे को। जिस भाई दोस्त को चाहिए ज़रूर रब्ता करें। ये फुल एंड फाइनल आपको 65,000 का लगेगा, फुल एंड फाइनल, ठीक है व्यूअर्स। ये 65,000 का फुल एंड फाइनल आपको लगेगा। ये आपके लिए मुहब्बत है। और माशाल्लाह जी ये आज का पैकेज है कि ये तोता फेस बकरा जिसकी हाइट तकरीबन 33 से 34 इंच हाइट है, और ये आपको लगने जा रहा है 65,000 का। मुंह से अभी खीरा है ना जी। माशाल्लाह कमाल की चीज़ है। एक दफ़ा चलाएं थोड़ा सा। बहुत ही माशाल्लाह आला चीज़ है, बहुत ही आला चीज़ है यार। जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है जी। माशाल्लाह जी व्यूअर्स, तो माशाल्लाह जी ब्लैक चीने वाले कस्टमर हाज़िरी लगवाएं जी। उनकी फरमाइश पर ब्लैक चीना बच्चा आ गया जी माशाल्लाह तोते फेस में जी। बहुत ही माशाल्लाह आउट क्लास चीज़ है जी। नकोड़ा देखे, चिपके सिंग में, खुली खाल का जानवर है जी माशाल्लाह जी। और इसके कानों के लापर चेक करें जी, बरीक सिंग में माशाल्लाह, चिपके सिंग में जी। क्या बात है जी। एज इसकी तकरीबन सुफियान भाई होगी 9 से लेकर 10 महीने, यानी कि इसी कुर्बानी पर लगेगा जी। क्या बात है। तो जल्दी एक तो इसकी डिमांड बता दें जी। 65,000 का फुल एंड फाइनल बताएं। फुल एंड फाइनल क्या बात है जी। 60,000 का ये जानवर लगेगा। इसकी हाइट बता दें जी। तकरीबन है जी अपना 33, तकरीबन 33 इंच। तो प्यार मोहब्बत हो जाएगा जब कोई कॉल करेगा। जो होगा ठीक हो गया जी। मोबाइल नंबर फिर बता दें जी। 0308 8630 803। मेहरबानी जी। क्या बात है जी, क्या बात है। बहुत ही आला चीज़ जी, कमाल की चीज़ माशाल्लाह जी। लेना देना नसीब की बात है व्यूअर्स। क्या बात है। छोड़ दें जी, चला फिरा कर भी चेक करा दिया करें। माशाल्लाह ले हैं जी, ब्लैक बच्चा ले हैं। लो जी भाई माशाल्लाह जी, प्योर बीतल और माशाल्लाह जी शौक वाला बच्चा चेक कर लें। 2026 की कुर्बानी वाला माशाल्लाह जी। बहुत ही माशाल्लाह कमाल का जानवर है जी। बाकी शौक वाला बच्चा भी, और जिस भाई दोस्त को चाहिए ये भी फार सेल है जी।
प्योर बीतल माशाल्लाह जी, कमाल की चीज़ है जी। आज से 2 दिन पहले इसका भाई माशाल्लाह जी मैंने यूट्यूब पर लगाया था, अल्हम्दुलिल्लाह वो सेल हो गया है। तो ये माशाल्लाह चीज़ देखें, उसके बाद बहुत ही कमाल की चीज़ है जी, लेना देना नसीब की बात है जी। ये देखें माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बहुत ही आला चीज़ है जी। जिस भाई दोस्त को चाहिए कार्गो की सहूलत आल पाकिस्तान में है। मोबाइल नंबर दोबारा सुन लें 0308 86 30 803। सुफियान भाई फुल एंड फाइनल कितने का होगा? फाइनल ये 60,000 का भी। नहीं यार नहीं नहीं, कोई प्यार मोहब्बत कर। यकीन करो इस ऐसा बच्चा जो है ना, यकीन करो 75,000 का मैं सेल किया है। अच्छा तो माशाल्लाह ये आप 60,000 डिमांड कर रहे हैं जी, 60,000 डिमांड हो रही है जी। बाकी और वीडियो अच्छी लगे तो अल सैयद गोट फार्म को लाजमी सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, साथ में घंटी के बटन को लाजमी प्रेस करना है ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त पहुंचता रहे। माशाल्लाह जी, ये चला फिर आकर चेक करा रहा हूँ। उधर जाएं वापस करें जी। अब आप मुझे इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह मुलाकात करूँगा नेक्स्ट वीडियो में। तो उस वक्त तक अपना भी ख्याल रखें, मुझे भी दुआओं में याद रखें। तो ओके, अल्लाह हाफिज़। चलाएँ जी चलाएँ।